देखो ये है सफ़ेद सेब। ये सेब बहुत ही टेस्टी होता है खाने में, थोड़ा मीठा हल्का नरम होता है। इससे पहले हम लोग इसको उबाल लेंगे। उबालने के बाद देखेंगे एकदम सॉफ्ट हो जाए, ताकि इसका सारा गूदा एकदम नरम हो जाए। उबालने के बाद देखते हैं एकदम सॉफ्ट हो चुका है, ये पानी छोड़ने लगा है। अब इसको अच्छे से हम लोग कूट लेंगे। ओखल में कूटने के बाद इसको हम निकाल करके इसको एक पन्नी में डालेंगे और इसका सारा रस निचोड़ लेंगे। रस निचोड़ने के बाद अब हम इसको कुछ दिनों के लिए ऐसे रख देंगे ताकि सारा रस निकल जाए। जब सारा रस निकल जाता है तब तक हम लोग अदरक का पेस्ट बना लेते हैं। ये अदरक का रस होता है और ये यहाँ पे सेब का रस होता है। इन दोनों रस को हम मिला लेंगे, ताकि इन दोनों पानी को अब मिलाने के बाद एकदम खौला लेंगे। खौलाने के बाद इसको उबाल लेंगे ताकि एक कप सिरप तैयार हो सके। ये गरम गरम औषधि की तरह काम करता है।